अपने दोस्त को पार्टी में बुलाने के लिए कुछ इस तरह के जुगाड़ लगाते हैं। कहता है पार्टी करने चले आना। तभी यह लड़का बहाना बनाकर जाने लगता है, लेकिन इनको मम्मी जाने नहीं देता है। तभी यह और कुछ निकालकर उसे पकाकर खाने को देता है और दरवाजा को लॉक कर देती है। तभी यह लड़का ढेर सारे केकड़े को छोड़ देता है। तभी इनके मम्मी इनको चुनने लगती है और यह लड़का आग बुझाने वाले गैस की मदद से दरवाजा तोड़कर भाग जाता है और इनको मम्मी भी पीछा करने लगती है। दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। तभी यह देखती हैं कि बेटा पीकर गिरा हुआ है।